ऑल द बेस्ट टू ऑल। नमस्कार, मैं डॉक्टर अपर्णा प्रधान आपका सबका स्वागत करती हूँ आज के खास कार्यक्रम में रंगों की बौछार। जैसा कि इसका शीर्षक है, आप समझ ही गए होंगे, हम आपके लिए होली के रंग बिरंगे गीत और कविताएं लेकर आए हैं। होली एक ऐसा त्यौहार है जिसमें बच्चे, बड़े, बूढ़े सब खुशी और उल्लास के साथ में हंसी ठिठोली और मस्ती करते हैं। इस त्यौहार पर पूरा देश सतरंगी हो जाता है और होली पर देश के कुछ हिस्सों में होली मनाने का एक अलग ही खास अंदाज है, जो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको मिलवाती हूँ हमारे साथ में जुड़े हुए कवि कवित्रियों से। मुंबई से अनूप जलान जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। स्वागत है अनूप जी आपका। नमस्कार जी। नमस्कार। गुरुग्राम से हमारे साथ में सुनील चौधरी जी, जो दीद के नाम से लिखते हैं, दीद लखनवी, वो जुड़े हुए हैं। स्वागत है सुनील जी आपका। मुंबई से ही हमारे साथ में नीलम सक्सेना जुड़ी हैं और आज मैं भी आपके साथ में गोवा से ना जुड़ के मुंबई से ही जुड़ रही हूँ। और अभी हमारे साथ एक और आने वाले हैं, जैसे जैसे वो आएंगे हम आपको बताएंगे कौन है वो। वो भी बहुत बढ़िया कविताएं लिखते हैं। तो सभी श्रोताओं को जो हमारे साथ जुड़ गए हैं या जुड़ने वाले हैं, हार्दिक अभिनंदन। और आज हम आपको रंगों में एकदम सरोबार कर देंगे। मस्ती वाले गाने हैं, कुछ कविताएं हैं जो हम लोग आपको सुनाने वाले हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि होली का जिक्र जैसे ही होता है तो सबसे पहला नाम दिमाग में कृष्ण जी का आता है। और हो भी क्यों ना, रंग जीवन है, उत्सव है, प्रेम है। जहाँ श्री कृष्ण है वहाँ रंग भी है और प्रेम भी है। तो होली का जिक्र आया तो सबसे पहला शहर कौन सा दिमाग में आता है? ब्रिज। ब्रिज की होली जो है वो मिश्रण है प्रेम का, भक्ति का और श्रद्धा का। और शायद आप सबको ये ना मालूम होगा कि होली जो है 40 दिन पहले शुरू हो जाती है। इस साल 25 मार्च की होली है, लेकिन बसंत पंचमी के दिन इसका पहला उत्सव शुरू हो जाता है और 40 दिन तक तरह तरह की होली मनाई जाती है। हाँ, बहुत तरह की मनाई जाती है। और बसंत पंचमी के दिन बांके बिहारी के मंदिर में पुजारी पहले भगवान जी के गालों पर गुलाल लगाते हैं और फिर प्रसाद गुलाल भक्तों पर डालकर उनको प्रसाद बांटते हैं। तो इससे उनका कार्यक्रम होली का शुरू होता है। और हर साल होली में मथुरा, वृंदावन, गोवर्धन, गोकुल, नंदगांव और बरसाना शहर में जो होली होती है उसका दृश्य देखने वाला ही होता है। जगह जगह से पूरे देश विदेश से लोग वहां पर होली का उत्सव देखने के लिए आते हैं। तो होली मेरे हिसाब से होली कब होती है? उड़े जब रंग भरे बादल, समझ लेना के होली है। मचे जब दिल में कुछ हलचल, समझ लेना के होली है। और होली में जब सजन पकड़ लेते हैं, वाह, सजन जब पकड़ ले भैया शर्म से, तन मन रंग जाए। बढ़े जब दिल की भी धड़कन, समझ लेना के होली है। तो ये एक मैंने ये जो गाना लिखा है, एक बहुत प्रसिद्ध गाना है, होली का ही है, नीरज गोस्वामी जी का है। तो उसी के उसको कंटिन्यू करते हुए मैंने कुछ अपनी तरफ से इसमें जोड़ा है। तो ये मेरे जुड़े हुए शब्द थे। तो अब हम लोग आज का कार्यक्रम शुरू करते हैं। हम इस कार्यक्रम में दो राउंड करेंगे। पहले राउंड में मैं सबसे पहले अनूप जलान जी को बुलाना चाहूंगी। अनूप जी, आप हमको आज क्या सुनाने वाले हैं? सबसे पहले तो आपको मैं प्रणाम सुना रहा हूँ, आपको, सारे मंच को और सभी श्रोताओं को। और उसके बाद कुछ छोटी छोटी रचनाएं होली पर जो मैं
दो दो लाइनें की, चार चार लाइनों की कुछ लिखी है वो सुना रहा हूँ। सबसे पहले तो एक है जो मुझे, जिसको मैंने एक, मेरा एक तरह से होली पर सिग्नेचर लाइन बना रखी है कि हर होली पर, ये तो मैं प्रोग्राम में सुनाता ही हूँ तो शुरुआत उसी से करता हूँ। स्वागत है। जिन पर चढ़ो रंग शाम को, तिन पर चढ़े न दूजो रंग। जिन पर चढ़ो रंग शाम को, तिन पर चढ़े न दूजो रंग। उलट बहे न फेर सुरसरी, मिली समुद्र शाम के संग। मिली समुद्र शाम के संग। क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो इनसे लाइनों से शुरुआत करके आगे मैं बढ़ता हूँ, वही होली का ही बात है। आप जानते हैं, जो लोग मुझे सुनते आए हैं, कि मैं हिंदी में भी और राजस्थानी में भी, ब्रजभाषा में भी लिखता हूँ, तो कुछ थोड़ा सा राजस्थानी लहजे के साथ में है कि थारे से ही होली खेलूं, थारे से आपसे, थारे से ही होली खेलूं, थारे से खेलूं धमार। ये कृष्ण जी को संबोधित है कि थारे से ही होली खेलूं, थारे से खेलूं धमार। थे ही हो मारा रसिया, थे ही तो हो मारा रसिया, थे ही हो मारी ब्रजनार, थे ही हो मारी ब्रजनार। कि मेरे ब्रज के रसिया भी आप ही हो और मेरे ब्रज की नार भी आप ही हो, और आप ही से मैं होली खेलना चाहता हूँ। और ब्रज की जो होली है उसके ऊपर से कुछ दो लाइनें हैं। श्याम रंग रस भीजन लागे, श्याम रंग रस भीजन लागे, खेल बिरज जन अद्भुत फाग। श्याम रंग रस भीजन लागे, खेल बिरज जन अद्भुत फाग। काहू की भीनी रस चूनर, काहू की भीनी रस चूनर, काहू की केसरिया पाग, काहू की केसरिया पाग। श्याम के रंग में सबके भीग रहे हैं, किसी की तो चुनर भीग गई, किसी की केसरिया जो पगड़ी है वो भीग रही है। और हम आमतौर पर बात करते हैं तो कृष्ण की होली की बात करते हैं कि कृष्ण ने यूं रंग डाला, कृष्ण ने क्यों रंग किया। यहां दो लाइनों में राधे जी की होली है कि वो कह रही हैं सखियों से, एरी सखी इस ढीठ शाम की, एरी सखी इस ढीठ शाम की, बहिया कसके आज धरोरी। एरी सखी इस ढीठ शाम की, बहिया कसके आज धरोरी। मलि अबीर इस कारे तन पर, अबीर आप जानते हैं सफेद होता है, तो बोले मल अबीर इस काले तन पर श्याम बरण को श्वेत करोरी, श्याम बरण को श्वेत करोरी, श्याम बरण को श्वेत करोरी। और चार लाइनें हैं कि जहां पर जो ब्रज की युवती है वो जा रही है तो उसे सखियां समझा रही हैं, भाई तो कहाँ जा रही है, वो वहां पर वो कृष्ण खड़ा है होली खेलने के लिए, संभल जा। तो जात कहाँ है तूरी गोरी, जात कहाँ है तूरी गोरी, कट पर धर कर गागरी, कटे यानी कमर पे, कि जात कहाँ है तूरी गोरी, कट पर धर कर गागरी, मग में ठाड़ो कुंवर कन्हाई, मग में ठाड़ो कुंवर कन्हाई, खेलन आयो फागरी। वो रस्ते में खड़ा है, जात कहाँ है तूरी गोरी, कट पर धर कर गागरी, मग में ठाड़ो कुंवर कन्हाई, खेलन आयो फागरी। कर पकरत है कर हाथ, कर पकरत है कर बरजोरी, पिबत अधर रस पागरी। अधर रस यानी होठों के रस,
कर पकड़त है कर बरजोरी, पिबत अधर रस पागरी, मधु मुस्काई के, मधु मुस्काई के अंग लगाए के, हृदय जरावत आगरी, हृदय जरावत आगरी। बहुत और अच्छा। इसी में थोड़ा सा जो बरसाने की होली, जिस तरह से आप लोग जानते हैं लठमार होली वहां पर होती है, कि जो लेडीज होती हैं वो लाठियां लेके आती हैं और जो जेंट्स आते हैं उनकी पिटाई होती है और वो अपने आप को बचाते हैं, और वो सारा खेल का उसका हिस्सा है, वहां की होली का हिस्सा है। काश हमारे पास भी लाठी होती। होली तो सिर्फ आपको बहाना लाठी की क्या जरूरत है, आप तो ऐसे ही मारते हो हमारे को। है, होली तो सिर्फ बहाना है, मेन एम लाठी बजाना है। तो शब्दों की बिल्कुल मार भी कर लेती है ना। और मैं जो आपको भी एक कही है हमने प्रश्न अपनी बात कह दी। बस। तो बरसाने की लठमार होली के ऊपर से इसमें एक शब्द आता है तिरबंकी। तिरबंकी है वो देसी भाषा का शब्द है, उसका अगर आप शुद्ध हिंदी में पूछे तो अर्थ है त्रिभंगी, यानी जिसके कि अंग में तीन जगह पर भंग है या तीन जगह पर बांका है, यानी कृष्ण, कृष्ण को त्रिभंगी कहा गया, त्रिभंगी कहा गया है। तो उसका देसी जो शब्द है वो तिरबंकी, कि हांडत फिरत लाल तिरबंकी, हांड रहे फिर रहे हैं घूम रहे हैं, हांडत फिरत लाल तिरबंकी गोकुल ग्वाल बाल के संग, हांडत फिरत लाल तिरबंकी गोकुल ग्वाल बाल के संग, याको ताकत वाको छेड़त खूब मची ब्रज में हुड़दंग, याको ताकत वाको छेड़त खूब मची ब्रज में हुड़दंग, बरसाने की ग्वालिन बूझे ये कैसो होरी को ढंग, बरसाने की ग्वालिन पूछे ये कैसो होरी को ढंग, मार लठ इन दुष्टन को अब सीधो कर दो इनको अंग, मार लठ अब इन दुष्टन को सीधो कर दो इनको अंग, सीधो कर दो इनको अंग। तो बहुत ये बढ़िया, कुछ छोटी छोटी कविताएं थी। बहुत धन्यवाद। बढ़िया। और और अब मैं आपको बताना चाहूंगी, जो हमारे साथ पांचवें कवि जुड़ने वाले थे वो आ गए हैं, वो है सलिल जैन जी, हमारे साथ में पूना से जुड़े हैं। बहुत बढ़िया कविताएं सुनाते हैं, अभी आपको भी सुनाएंगे। और इसके थैंक बाद यू में मैम। मैं स्वागत है आपका सलिल जी। अब मैं सुनील चौधरी जी को बुलाना चाहूंगी, और उससे पहले चंद लाइन है। होली के रंग भी आपस में जोरा जोरी करते हैं, रंगों में भी छिड़ जाती है जंग, हो जाती है जोरा जोरी। लाल कहे पिया के गालों पर लगकर मैं निखर जाऊं, हरा कहे मैं पिया के मन को लुभाऊं। तो इस तरह से होली के भी रंगों में आपस में रहता है कि कौन सा रंग किसको ज्यादा पसंद आएगा, लोग सोचते हैं। हमारे साथ रेणु मिश्रा जुड़ गई हैं, वेणुका चित्रे जी जुड़ गई हैं, स्वागत है आप लोगों का। ठुमक ठुमक आए जब फागुन, ठुमक ठुमक जब आए फागुन, लब जब फाग सजाए, ठुमक ठुमक जब आए फागुन, लब जब फाग गुनगुनाए, मस्ती मौसम में छाए, समझ लेना कि होली है। मिले जब मद भरे नैना मचाए, शोर जब कंगना पगे, जब प्यार की गुझिया, समझ लेना कि होली है। अब फागुन का महीना चल रहा है तो हमको सुनील जी फाग सुनाने आ रहे हैं। स्वागत है सुनील जी आपका, ऐसे रंग दो आज मुरारी। धन्यवाद। मैं सबसे गुजारिश करूंगा कि अपने अपने माइक को म्यूट कर लें, नहीं तो दिक्कत होगी।
कोशिश करी है मैंने कि उसी राग में ढालने की, मैं रहूँगा उस राग के आसपास। तो आपको तो मैं सुनाने जा रहा हूँ अपनी रचना। ऐसो ऐसो रंग तो आज मुरारी, ऐसो रंग तो आज मुरारी, तेरे रंग में रंग जाऊं जो, तेरे रंग में रंग जाऊं जो, ब्रज में डोलूं दिखलाऊं मैं, ब्रज में डोलूं दिखलाऊं मैं, ऐसो ऐसो फाग रचो गिरधारी, ऐसो रंग दो आज मुरारी। मन लागे ना घर आंगन में, मन लागे ना घर आंगन में, होरी जब से लागी, होरी जब से लागी, जित देखें सब मैं ही मैं हूँ, जित देखें सब मैं ही मैं हूँ, ऐसो ऐसो रास रचो बनवारी, ऐसो रास रचो बनवारी, ऐसो रंग दो आज मुरारी, तेरे पाँव में चक्कर ऐसो, पाँव में चक्कर होता है ना, घूमते तो कन्हैया ठहरते तो थे नहीं एक जगह, तेरे पाँव में चक्कर ऐसो, घूमे तीनों लोक में कान्हा, घूमे तीनों लोक में कान्हा, अपनी काया छोड़ के जा तू, कह रही अपना शरीर छोड़ के जा जहां जाना है, अपनी काया छोड़ के जा तू, ऐसो रास रचो बनवारी, ऐसो रास रचो बनवारी, पहली धार को। अब राधा कह रही हैं कि पहली धार का रंग मेरे ऊपर पड़ना चाहिए। अब ये लड़कियों का जिद होती कि भाई मुझे को पूछो खाली, पहली धार को रंग छूटे तो राधा केवल भीगे सारी, राधा केवल भीगे सारी, लाल गुलाल अबीर के बादल, लाल गुलाल अबीर के बादल, रंग दो ब्रज की काया सारी, रंग दो ऐसो मोहे बनवारी। आखरी है, चारों दिशा सिंदूरी बादल, चारों दिशा सिंदूरी बादल, ब्रज के वासी लाल भय सब, ब्रज के वासी लाल भय सब, सब छोरिन की मांग भरी है, लाल गुलाल से सबकी मांग भर गई, सब छोरिन की मांग भरी है, लाली लाली हो गई यमुना कारी, लाली हो गई यमुना कारी, ऐसो रंग दो आज मुरारी, तेरे रंग में रंग जाऊं जो, तेरे रंग में रंग जाऊं जो, ब्रज में डोरूं दिखराऊं मैं, ऐसो फाग रचो गिरधारी। क्या बात, क्या बात, बहुत ही बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार, बहुत बढ़िया, असली असली होली का मजा, वृंदावन पहुंच गए, बिल्कुल ऐसा लगा वृंदावन पहुंच गए, बिल्कुल बहुत बढ़िया। और अब मैं सलील जी को बुलाना चाहूंगी, उनके लिए चंद पंक्तियां। गुलाल का रंग नीला हरा पीला या लाल होता है, लेकिन सबसे गहरा रंग एक देशभक्त सैनिक के लिए
भारत माँ के प्यार का होता है। तो अब स्वागत है सुजल जी, आप सुनाइए हमको, ये सुनाने वाले हैं आपको आजाद करना चाहता हूँ, स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद पन्ना जी। सबसे पहले तो मैं अपने दर्शकों से और मंच पर उपस्थित सभी कवि और कवित्रियों से क्षमा चाहता हूँ कि मैं थोड़ा विलंब से आया और कुछ कारणवश कहीं फंस गया था। नहीं, आप आ गए, सबसे बढ़िया बात तो ये कविता आपके सामने आज जो प्रस्तुत कर रहा हूँ वो है आपके आपको आजाद करना चाहता हूँ। इसमें दो बातें मैं आपको बता देता हूँ, पहले कि ये दोनों कविताएं जो आज मैं पढ़ूंगा मैंने आज ही लिखी हैं और फ्री वर्स में पहली बार कोशिश करी है। ज्यादातर मेरी कविताएं जो है तुकबंदी में होती है, परंतु ये पहली बार मेरा प्रयास है कुछ अलग करने का और मैंने बिल्कुल भी इसको रिहर्स या प्रैक्टिस नहीं किया है, तो यदि कहीं त्रुटि हो कुछ हो तो माफ कीजिएगा। आपको आजाद करना चाहता हूं। मुझे पता है मैं वहां मौजूद नहीं, वह ईंट पत्थर का मकान सबके लिए घर है पर आपके लिए चार दीवारी, आप चार दीवारी में कैद हो और मैं यहां सरहद पर आजाद आजादी की पहरेदारी कर रहा हूं। सरहद पे मैं आजाद होकर भी कैद हूं अपने फर्ज की बेड़ियों में। यहां सूरज तो दिखता है पर रोशनी नहीं पहुंचती, हवा चलती है पर शरीर को नहीं छूती, बर्फ गिरती है पर ठंडक नहीं देती। सुना है आज होली है क्या? आपके बर्फ से सफेद कुर्ते पर खून सा सुर्ख रंग डाल आपकी बेरंग जिंदगी में कुछ रंग भरना चाहता हूं। आपके आंसू से भीगे नमकीन गालों पर अपनी बारूद भरी उंगलियों से पहाड़ी सुनहरी शाम का रंग मलना चाहता हूं। आपके शिकंज से भरे मासूम माथे पर तिरंगे के तले जीत का सिंदूर भरकर आपकी बाहों में आजाद होना चाहता हूं। हां, मैं इस आजाद कैद से आपको रंग लगाकर आपको कैद से आजाद करना चाहता हूं। आपको कैद से आजाद करना चाहता हूं। आपको कैद से आजाद करना चाहता हूं। बहुत ही उम्दा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है। इतनी भावपूर्ण कविता एक सैनिक ही लिख सकते हैं। बहुत बढ़िया, थैंक यू, थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। छू गई, दिल को छू गई, बिल्कुल दिल को छू गई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी, वाह क्या बात। और अब हम बुलाना चाहेंगे अपनी नीलम सक्सेना जी को। इस पटल से हम आपके साथ में जुड़ रहे हैं, उसके लिए हम सभी नीलम के बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं कि एक ऐसा मंच दिया है जहाँ पे हम आके आप सबके समक्ष अपनी कविताएं, गीत, जो भी मन में हम लोग के भाव होते हैं हम आपके पास में सामने रखते हैं। स्वागत है नीलम, बताइए क्या सुनाने वाली है। बहुत शुक्रिया दी। चूंकि मार्च का महीना होली का भी होता है और वुमेन्स इंटरनेशनल डे भी होता है, तो दोनों को मिला जुला कर कुछ दो कविताएं मैं सुनाऊंगी, एक छोटी होली पर और एक बड़ी होली पर। क्या और उससे पहले आप सभी को हैप्पी वर्ल्ड पोएट्री डे विश करना चाहूंगी। आज वर्ल्ड पोएट्री डे है तो आप सबको बहुत बहुत बधाई, जो हमारे श्रोतागण में कवि हैं उनको भी और जो हमारे मंच पे सभी हमारे खास कवि हैं उनको भी धन्यवाद। तो पेश है मेरी कविता औरत की छोटी होली। ले आओ तुम भी कुछ लकड़ियां और डाल कर उस पर केरोसिन के ड्रम, जला दो ज्वाला, जला दो मुझे। ले आओ तुम भी कुछ लकड़ियां और डाल कर उस पर केरोसिन के ड्रम, जला दो ज्वाला, जला दो मुझे। पर मुझ में भी प्रह्लाद सी ताकत है, मुझ में भी प्रह्लाद सी ताकत है, ये तुम कहां जानते हो। प्रह्लाद तो अपनी ताकत भी नहीं जानता था, पर वो डरा नहीं, घबराया नहीं, क्योंकि उसकी जंग थी उसूलों की। और जब उसूलों की जंग होती है ना, हर इंसान प्रह्लाद बन जाता है।
वैसे आग भी कहाँ जरूरी होती है किसी को जलाने के लिए? मन से निकले शब्द ही चिंगारी का काम करते हैं और आग भभक उठती है जिगर में। वो ये कहाँ देखती है कि छोटी होली है कि नहीं। पर प्रहलाद और मुझ में इन द सेंस औरत में, प्रहलाद और मुझ में अब एक फर्क हो गया है। प्रहलाद को अपनी ताकत का आभास नहीं था, वो जलने को तैयार था। मुझे अब ये ज्ञान है कि मुझे जलाने वाला कोई नहीं है। अब मैं खुद ही शांत हो जाती हूँ। होली आने को है, मैं खुद को अच्छी तरह जलाऊंगी ताकि उस आग में से जब मैं निकलूं, मेरी आभा और भी दमक रही हो। होली आने को है, मैं खुद को अच्छी तरह जलाऊंगी ताकि उस आग में से जब मैं निकलूं, मेरी आभा और भी दमक रही हो। तो ये थी मेरी कविता। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया क्लब अप किया। और वो सही बात है, औरत के अंदर जो आग होती है, जब उसमें वो तप कर निकलती है तो वो कुंदन बनकर ही निखर आती है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी नीलम, क्या बात, बहुत शुक्रिया। तो अब मैं आपको एक होली का गीत सुनाने वाली हूँ। ये राधा कृष्ण संवाद है। पहले कृष्ण जी आते हैं, वो राधा से कुछ कहते हैं, परेशान करते हैं, और फिर राधा उनसे कहती हैं कि हम कैसे तुमसे अभी बदला लेंगे, बताते हैं। तो ये उसी के ऊपर है, राधा कृष्ण की। थोड़ा सा प्रेम भी है उसमें, नोकझोंक भी है, और होली का तो है ही मिश्रण। फागुन आया होली का त्योहार लाया, खुशी की बहार लाया, रंगों की बौछार लाया, बिरज में धूम मचाने कान्हा आया, कान्हा आया। आज बिरज में होली रे रसिया, आज बिरज में होली रे रसिया, खेसरिया बालम होली खेलन आया, अबीर गुलाल के बदरा छाए, मिलकर सारे बधाई गाए, बाजत ढोल मंजीरा बाजे, बंसी की ताल पे सब मिलना चे, रंग रंग करके करे ठिठोली, और कहे बुरा न मानो होली है भाई होली है, भर पिचकारी कान्हा ने मारी, राधे की रंग गई सारी साड़ी, कान्हा बुलाए राधे को अकेली, पकड़ ली राधे की नाजुक कलाई। और बोले, अब कान्हा ने राधा की कलाई तो पकड़ ली, और उसके बाद क्या बोले, आओ खेले होली राधे रानी, ठुमक ठुमक जो चाल चलत हो, मन पर मोरे वार करत हो, नैनन में मोरे तुम ही बसत हो, दिल पर मोरे राज करत हो, होली खेलो अपने रंग में मोहे रंग दो, लाज शर्म को आज तो तज दो, कान्हा को दिल में बसा लो, फिकर न कर तू जगवालन की। अब राधा तो अब फंस गई वहां पे, तो वो बोलती हैं, आई होली रे आए कन्हाई रे, मोहे नैनों से मारे नजरिया। और जब काफी परेशान हो जाती हैं तो फिर बोलती हैं, देख अकेली राह मोरे रोके, काहे करे मोसे कान्हा भर जोरी, राह रोके करे ठिठोली, छेड़ के मोहे काहे सताओ, रोको ना मोरी
राह सांवरिया पतली कमरिया बाली उमरिया नजरों से मोहे नजरिया न मारो रोको न मोरी राह सांवरिया करो ना मोसे तुम बरजोरी फूलों की होली खेलो मोसे प्यार के रंग में मोहे रंग दो अपने ही रंग में रंग दो कन्हाई पर करो ना मोसे तुम बरजोरी। अब काना कहते हैं ये फिल्मी धुन के ऊपर ये चार लाइनें हैं। आज न छोड़ेंगे तो हे राधे रानी खेलेंगे हम होली खेलेंगे हम होली नैनों के बाण चलाओ राधे रानी नैनों में बस जाओ जी न खेलेंगे हम होली। अब ये तो पीछे पड़ गए तो राधा ने अपने सखियों के साथ में एक प्लान बनाया और उसके बाद वो उन्होंने सुन लिया कान्हा ने तो कान्हा अपने दोस्तों ग्वालों के साथ छुपने लगे। तो राधा बोलती है अंतिम है ये राधा ने क्या किया मैं तो डरूंगी डरूंगी तुम पर रंग कान्हा होली खेलन आओ ब्रिज में कन्हाई कहाँ छुपे हो सामने आओ खेलूंगी तुम संग अब मैं होली मस्ती करूंगी रंग दूंगी तो है सखियों के संग नारी बनाऊंगी कहाँ छुपे हो सामने आओ प्रेम की गुझिया तुमको खिला कर भांग पिला कर मस्ती करूंगी नारी बनाई के मस्ती करूंगी मैं तो डरूंगी डरूंगी तुम पर रंग कान्हा अखियों में तोरे कजरा लगाई के लाल चुनर तोरे तन पर डाल लूंगी घूंघट डाल के नाच नचाऊंगी घूंघट डाल के नाच नचाऊंगी तारों के संग तोरी मांग सजाऊंगी भागो न कान्हा खेलो होली कृष्ण मुरारी आओ जी आओ आज बिरज में खेलो होली डारूंगी डारूंगी तुम पर रंग कान्हा। धन्यवाद धन्यवाद वाह जी वाह बहुत बढ़िया पढ़ना जी क्या बात धन्यवाद एकदम बढ़िया मजा अब हम बहुत ही अच्छा बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब हम हमारा पहला राउंड यहीं खत्म होता है अब हम दूसरे राउंड की तरफ चलते हैं इसमें भी हम आपको होली के रंगों में ही सराबोर करने वाले हैं। अब मैं बुलाना चाहूंगी सुनील चौधरी जी को जो हमें एक और फागुन के ऊपर गीत सुनाने वाले हैं। और सुनील जी अपना जरा सा म्यूट कर दीजिए एक मिनट के लिए। हाँ जब जब फागुन का परचम लहराया जब जब फागुन का परचम लहराया हृदय पर पलाश खिलखिला कर मुस्कुराया निखरा चंचल चितवन प्रीत की ओढ़े दोशाला हाय कैसा जादू छाया रंगों का त्योहार होली आया होली आया। तो स्वागत है सुनील जी सुनाइए फिर फागुन आया रंग भी दो। अपर्णा जी मैं थोड़ा सा मैं एक और मैंने लिखा है कुछ पहले तो वो सुनाइए तो जब तो मैं अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इसको बदलना चाहूंगा अभी बिल्कुल बिल्कुल आप जी जी। तो ये उस समय का जिक्र है इस गीत में कि जब कान्हा जो थे ब्रिज में नहीं थे
ब्रज में ना होके वो मेरे ख्याल से रणछोड़ जी हो गए थे और द्वारका चले गए थे। तो पीछे से होली के समय, क्योंकि बड़ी लंबी होली होती है मथुरा वृंदावन की, तो उस समय क्या लोगों का हाल हुआ है, मतलब जो होंगे कि ग्वाल बाल थे जो उनके, वो कैसे रो रहे थे और कैसे विलाप कर रहे थे, उस तरह का इसमें कुछ जिक्र है थोड़ा सा। तो मैं गिरधारी बिनु कैसी होरी, गिरधारी बिनु कैसी होरी, अब के बरस ये लागे ठिठोरी, अब के बरस ये लागे ठिठोरी, गुइया मोरी सूखी होरी, गुइया मोरी सूखी होरी, अब के बरस कान्हा बिनु होरी, अब के बरस कान्हा बिनु होरी, गिरधारी बिनु कैसी होरी, रंग है फीके तन सब रीते, रंग है फीके तन सब रीते, इतने बरस रो रो के बीते, इतने बरस रो रो के बीते, टेसु भी मुरझा के बिखरा, टेसु भी मुरझा के बिखरा, कृष्णा दे गया फीकी होरी, कृष्णा दे गया फीकी होरी, गिरधारी बिन कैसी हो। अब देखिए छोटा सा अलंकार इसमें है। ना जमुना के तीर लगे हैं, ना जमुना के तीर लगे हैं, ना नैनन के तीर लगे हैं, ना नैनन के तीर लगे हैं, आंगन बीत आंगन रीता बिन रंगोली, आंगन रीता बिन रंगोली, कान्हा कैसी दे गया होरी, कान्हा कैसी दे गया होरी, गिरधारी बिन कैसी हो, ग्वालन सारे बैर पड़े हैं, ग्वालन सारे बैर पड़े हैं, द्वारे ठाड़े बैन खरे हैं, द्वारे ठाड़े बैन खरे हैं, सब बोले हैं बिसरा गयो है, सब बोले हैं बिसरा गयो है, कृष्णा भूल गयो रे होरी, कृष्णा भूल गयो रे होरी, गिरधारी बिन कैसी हो। आखिरी है, धरती सारी सूख पड़ी है, धरती सारी सूख पड़ी है, खलियानों में धूल पड़ी है, खलियानों में धूल पड़ी है, नंदगांव के खेरन बारे, नंदगांव के खेरन बारे, आजा कान्हा बीती होरी, आजा कान्हा बीती होरी, गिरधारी बिन कैसी होरी, अब के बरस ये लागे ठिठोरी, गुइया मोरी सूखी होरी, गुइया मोरी सूखी होरी, अब के बरस कान्हा भी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे, पूरा मतलब लग रहा है जैसे फागुन का मौसम है और पूरा फाग गा के आपने बहुत बढ़िया सुनाया। होली के पावन पर्व पर छोटी सी है दिल की अभिलाषा,
कोई न बोले जाति पाति धर्म मजहब की भाषा, गुलाल का कोई जात गुलाल की कोई जात नहीं होती, गुलाल मजहबी भी नहीं होते, रंगते हैं सबको एक समान, हिंदू हो या मुसलमान। अब मैं इसके बाद में बुलाना चाहूंगी अनूप जलान जी को। अनूप जी स्वागत है आपका, सुनाइए हमें क्या होली का आप गीत सुना रहे हैं, कविता क्या सुनाने वाले हैं। सोचा था इस बार कि आपने शुरू में कहा था, इजाजत दी थी कि पहली कविता पहला राउंड खुद की का होना चाहिए, दूसरे में किसी और का भी चल सकता है। हाँ बिल्कुल एकदम तो सही। कृष्णदास स्वामी की एक रचना है, इसका तात्पर्य केवल इतना है कि राधा जी कह रही हैं कि कृष्ण से कह रही हैं कि आप हमारी आंखों में गुलाल मत डालिए, क्योंकि आपके आप जब गुलाल अगर आंखों में पड़ जाएगी तो हम आपको देखेंगे कैसे। आय हाय क्या बात है। तो ये उसका भाव जो है वो ये है। लाल गोपाल, लाल गोपाल गुलाल हमारी, लाल गोपाल गुलाल हमारी, आँखें में जिन डारो जुलाल गोपाल हमारी, आँखें में जिन डारो लाल गोपाल, बदन चंद्रमा नयन चकोरी, बदन चंद्रमा नयन चकोरी, इन अंतर जिन पारो जू लाल गोपाल, गाओ राग बसंत परस पर अटपट खेल निवारो जू, गाओ राग बसंत परस पर अटपट खेल निवारो जू, कुमकुम रंग सो भरी पिचकारी, कुमकुम रंग सो भरी पिचकारी, तक नैनन जिन मारो जू लाल गोपाल, पंक विलोकन
दुख मोचन लोचन। बंक विलोकन याने टेढ़ी, बंक याने टेढ़ा, विलोकन याने टेढ़ी नजर से। बंक विलोकन दुख मोचन लोचन भरी दृष्टि निहारो जू। नागरी नायक भव सागर ते, नागरी नागर भव सागर ते, कृष्ण दास को तारो जू। कृष्ण दास को तारो जू। नागरी नायक भव सागर ते, कृष्ण दास को तारो जू। लाल गोपाल बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत अच्छे अनूप जी, क्या बात है, वाह वाह, एकदम माहौल इतना बढ़िया सजाया है। अनूप जी आप शायद म्यूट हैं। हाँ मैं कह रहा था कि गाने के चक्कर में मैं स्क्रीन बदलना ही भूल गया। वही मुझे लगा बीच में इंटरप्ट करूं तो करूं कैसे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा गया, बहुत बढ़िया। मुझे लगा वो लट से डर के तो नहीं हो गया। इस चक्कर में अपर्णा जी की टीआरपी बढ़ गई। अपर्णा जी की टीआरपी बढ़ गई। बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, आप लोग इतने प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, हम लोग सब जवाब देंगे, लेकिन ऐसे कमेंट्स करते रहिए क्योंकि इससे हम लोग का हौसला बढ़ता है, हम लोग फिर बार बार आके भी आप लोगों को कुछ सुनाने की हिम्मत रख सकते हैं। तो अब इसके बाद में मैं नीलम को बुलाना चाहूंगी। नीलम की भी दूसरी कविता औरत और होली का मिश्रण है। स्वागत है नीलम। बहुत शुक्रिया अपर्णा दी, अब इतने अच्छे गीतों के बाद मैं क्या सुनाऊं, पर फिर भी सुना ही देती हूँ, अब यहाँ आ गई हूँ तो सुनाना ही पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल, हम बगैर सुने जाने नहीं देंगे। तो मेरी कविता का शीर्षक है ऐसी उसकी होली। वो चाहती थी कि मिले उसे प्रीत के बेशुमार रंग, ऐसे रंग जिन्हें देखकर दुनिया हो जाए दंग। वो चाहती थी कि मिले उसे प्रीत के बेशुमार रंग, ऐसे रंग जिन्हें देखकर दुनिया हो जाए दंग। किस्मत अपनी अपनी, भाग्य भी अपना अपना, टूटे हुए खाबों के लाल रंग, कैसे पूरा होता सब उसका सपना। घुटनों पर बैठी थी वो, गेसू खुले और उलझे उलझे, गेसू तो फिर भी सुलझ जाते, जिंदगी की गुत्थी कैसे सुलझे। होली आने को थी जो करती आई थी उसे बचपन से हरदम बेकरार, चल पड़ी हमशक्ल नदी की तरफ, जाना था अब उसे उस पार। बहुत बढ़िया। चल पड़ी हमशक्ल नदी की तरफ कि जाना था उसे अब उस पार। मांझी की जरूरत नहीं थी अपनी पतवार खुद अपने हाथ, मांझी की जरूरत नहीं थी अपनी पतवार खुद अपने हाथ, जब देखे उसके हिम्मत के रंग, लहरों ने भी तब दिया साथ।
जब देखे उसके हिम्मत के रंग, लहरों ने भी तब दिया साथ। उसने इस बार अब कुछ होली ऐसी मनाई जोरदार, उसके हर कदम में बसा था होली का त्योहार। उससे मिलोगे तो देखोगे तुम कि वो रोज ही होली मनाती है। अपने आप को वो सुबह सवेरे जुस्तजू के रंगों से सजाती है। तो ये थी मेरी कविता। ऐसी उसकी बहुत अच्छी, वाह नीलम जी, बहुत बहुत गजब, बहुत बढ़िया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और अब इसके बाद मैं बुलाना चाहूंगी सलिल जी को। उससे पहले चंद लाइनें। आओ होली की बेला में प्रेम का गुलाल लगाकर रंजिश और नफरत की दीवारें गिराएं। होली का दहन की आग में नफरत की आहुति देकर दिल में नया रंग, नई उमंग, प्रेम भरकर धर्म मजहब जात पात के भेद मिटाएं। गुलाल में मोहब्बत मिलाकर अबीर में अपनापन घोलकर रंग दें दिलों को प्यार के रंग से। मजहबी पर्दा हटाकर इंसानियत का धर्म निभाएं। देश को बिखरने से बचाएं, सरहद पर अपनों का खून बिखरने से बचाएं। आओ प्यार का गुलाल लगाएं। तो अब हमको सलील जी सुनाने वाले हैं अपनी लिखी एक कविता। स्वागत है सलील आपका। आप म्यूट हैं शायद, आपकी आवाज नहीं आ रही सलील जी। नहीं आ रही, आप म्यूट है। अभी आ रही है आपको? हाँ, हाँ, आप आ रही है। आ अभी ठीक है मैम? हाँ अब ठीक है। ओके, आई थिंक वो उसमें कुछ इशू आया है। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद मैम। फाग और इतने अच्छे शास्त्रीय संगीत और इतने अच्छे श्रृंगार रस की कविताओं के बीच मुझे कभी कभी एहसास होता है कि मेरी कविताएं शायद थोड़ा मिसप्लेस्ड हैं। और होली के रंग की तरह हर रंग की अपनी खासियत होती है। लाल रंग, पीला रंग, नीला रंग, हरा रंग, बस शायद इसीलिए होली का त्योहार अपने आप में इतना रंगीन और हमारा जो प्रोग्राम है इस मंच पे हर रंग को इतनी खूबसूरती से हम लोग पेश कर पाते हैं। तो पेश करता हूँ और आशा करता हूँ आप तक ये भाव पहुंचेगा। शीर्षक है, शहर में जली है होलियां। सुना है कल शहर में जली है होलियां, खूब उड़ाया गया है गुलाल और यारों ने की हैं ठिठोलियां। सुना है कल शहर में जली हैं होलियां, खूब चली है रंगों भरी पिचकारी और पानी से भीगी हैं चोलियां। सुना है कल शहर में जली हैं होलियां। क्या बात है, बहुत बढ़िया। खूब उठे हैं ठंडाई के जाम, खूब उठे हैं ठंडाई के जाम और निकली हैं मस्तानों की टोलियां। सुना है कल शहर में जली हैं होलियां। पर क्या सुना है कि कल सरहद पर चली हैं गोलियां, पर क्या सुना है कि कल सरहद पर चली हैं गोलियां। खूब बहा है वीरों का खून और बर्फ पे बनी है रंगोलियां। खूब बहा है वीरों का खून और बर्फ पे बनी है रंगोलियां, पर क्या सुना है कल सरहद पर चली हैं गोलियां। खूब उड़ाया है गोला बारूद, खूब उड़ाया है गोला बारूद और शहादत से हुई है हमजोलियां। सुना है क्या कल सरहद पर चली हैं गोलियां। खूब हुए हैं युद्ध घोष, खूब हुए हैं युद्ध घोष और अब पसरी हैं वहां खामोशियां। खूब हुए हैं युद्ध घोष और अब पसरी हैं वहां खामोशियां। क्या सुना है कल सरहद पर चली हैं गोलियां। सुना है कल शहर में जली हैं होलियां, पर क्या कल सुना है सरहद पर चली हैं गोलियां। सुना है सरहद पर चली हैं गोलियां। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा सलील जी, क्या बात है, वाह
बहुत ही बढ़िया बढ़िया, बहुत खूबसूरत जज्बा, बहुत खूबसूरत रंग, दिल से लिखी है, एक एक शब्द उसका जो है आप दिल से छू जाता है, बहुत सुंदर, बहुत ही बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद। अब घड़ी हमको कह रही है बढ़े जा रहे हैं आगे, एक अनुज्ञ से अभी हम जरा सा और गुजारिश करेंगे, वो हमको सुनाएंगे कुछ, उसे पहले जाने से पहले जरा सा ये बोलती हूँ, होली खेलन में तो जाऊं रे, मोहे कोई ना रोके, होली खेलन में तो जाऊं रे, मोहे कोई ना रोके, कोई ना रोके कोई ना टोके, बंठन के मैं तो चली जाऊं रे, मोहे कोई ना रोके। अब देखिए जब होली खेलने जाती है बहू सास है, सासू जी ने रोकी जो मोरी राहे, सासू जी ने रोकी जो मोरी राहे, कमरे में बंद कर आऊं रे, मोहे कोई ना रोके, ससुर जी ने रोकी जो मोरी राहे, भांग की गुजिया खिलाऊं रे, मोहे कोई ना रोके। अब इसके साथ ही हम अनुज्ञ से कहेंगे, वो अपना अंतिम जो गाना सुनाना चाह रहे हैं हमको एक और वो सुना के फिर हम लोग आपसे विदा लेंगे। और मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे श्रोताओं को ये कार्यक्रम जरूर पसंद आया होगा और वो हमारे साथ बार बार जुड़ते रहेंगे। स्वागत है अनूप जी। धन्यवाद अपर्णा जी। और आवाज नहीं आ रही आपकी, आवाज नहीं आ रही। नहीं आ रही, आवाज आ तो रही है, आ रही है अपर्णा जी, आवाज आवाज आ रही है, आ रही है, तो चलिए बहुत बढ़िया। आवाज नहीं, नहीं, नहीं आ रही आपकी अपर्णा जी, आपको नहीं आ रही है क्योंकि सलील जी और सुनील तो दोनों कह रहे हैं कि आप अपना वो निकालिए, ईयर प्लग्स वगैरह निकालिए तो शायद बेटर होगा। आप बोलिए। चलिए मैं तो अभी सुन नहीं रहा हूँ, सिर्फ गा रहा हूँ, आपने आपको सुनाई दे नहीं रहा आ रही है, तो है। अच्छा नहीं दे रहा है तो ईश्वर आपकी आवाज नहीं आ रही है। ये एक रेगा है, रेगा है, ध्यान में आ गया बैठे बैठे तो मन चल गया कि थोड़ी छेड़खानी हंसी मजाक की जो चीजें हैं तो होली के साथ में रसिया गाया जाता है, तो ये रसिया है कि खातिर कर ले नई गुजरिया, रसिया आयो तो रे द्वार, कि रसिया आए हैं तेरे घर पे आए हैं तो हमारी खातिरदारी कुछ करो भाई, ये इस भाव इसका गीत का वो है कि खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया आयो तेरे द्वार, खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार, ठाड़ो तेरे द्वार रसिया, ठाड़ो तेरे द्वार, खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार, ये रसिया नित रोज न आवे, प्रेम होए तो दर्शन पावे, अधरामृत को भोग लगावे, कर में मानी अब मत चूके, समन बारंबार, खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया आयो तेरे द्वार, हृदय की चौकी कर हेली, नेह को चंदन चिरचन वेली, दीक्षा ले बन जई हो चेली, पुतरी न पलंग बिछाए पलक के, कर ले बंद किवार, खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार, जो कछु रसिया कहे करियो, जो कछु रसिया कहे सो करियो, सास ननद को डर परिहरियो, सास ननद को डर परिहरियो, 16 कर 32 पहरियो, 16 कर 32
तीस पहरियो दे दे दान सूम की संपत्ति जीवन है दिन चार खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार सबसे तोड़ नए की डोरी जमुना पार उतल उतर चल गोरी सबसे ने तोड़ नेह की डोरी जमुना पार उतर चल गोरी निधरक खेलो करियो होरी श्याम रंग चढ़ जाए जा दिना बे हो जाए बेड़ा पार श्याम रंग चढ़ जाए जा दिना हो जाए बेड़ा पार खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार खातिर कर ले नई गुजरिया रसिया ठाड़ो तेरे द्वार बहुत अच्छे मेरा लैपटॉप का वॉल्यूम पे म्यूट पर चला गया तो मुझे नहीं सुनाई पड़ रहा था बाद में जैसे मोबाइल हटाया तो सुनाई पड़ा इसलिए जब सलील ने इशारा किया हाँ सुन रहा है हमने कहा अच्छा तब ठीक है बहुत बढ़िया बहुत अच्छा थैंक यू जी सबसे हम लोग विदा लेना चाहेंगे और एक बार आप सबको होली की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं और साथ ही में कविता दिवस की भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं नमस्कार बहुत बहुत धन्यवाद अपर्णा जी बहुत बहुत धन्यवाद नीलम जी सभी मित्रों का धन्यवाद बहुत